भैया एक फ्लूती। 20 रुपए। मेरी फेवरेट लिंक तो बस एक ही है, फ्लूती। पर और तब की कौन सी है, पूछता हूँ ताके। और भाई तेरी फेवरेट लिंक क्या है? नारियल पानी। ओ तेली मम्मी आपकी फेवरेट लिंक कौन सी है? फेवरेट ड्रिंक नींबू जूस। अरे वाह भैया आपकी फेवरेट ड्रिंक कौन सी है? मेरी फेवरेट ड्रिंक तो बस चपली। पापा आपकी कोई फेवरेट ड्रिंक? फेवरेट ड्रिंक? अरे पापा बताओ ना। गुल्लू बेटा चाय।